रिजर्वेशन अगेंस्ट कैंसिलेशन एक बड़ा ही अच्छा सॉल्यूशन था ओवर क्राउडेड ट्रेन्स में मैक्सिमम लोगों को सीट देने का, लेकिन इसमें एक समस्या भी थी। एसी कोचेज में हर सीट के लिए 2 चादर, 1 पिलो, 1 ब्लैंकेट और 1 हैंड टॉवल मिलता है, लेकिन आरएसी पैसेंजर्स जो एक सीट पे 2 होते हैं उन्हें न सिर्फ सीट बल्कि ब्लैंकेट और चादर भी शेयर करनी पड़ती है। ऐसे में कई बार पैसेंजर्स को काफी दिक्कत होती है, लेकिन अब रेलवे ने साफ कर दिया है कि आरएसी पैसेंजर्स को भी सेपरेट लाइन दिया जाएगा। इसमें आपको 2 चादर, 1 पिलो, 1 ब्लैंकेट और 1 हैंड टॉवल मिलेगा। चलो अब आप लोग ये बताओ कि आरएसी से रेलवे को क्या फायदा होता है।